हेलो गाइस, मैं रोहित ठाकुर फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज हम आए थे इंडिया गेट घूमने दिल्ली में। ये देख सकते हैं आप, मैं और आकाश। और ये देख सकते हैं आप हमारे साथ पीछे इंडिया गेट दिख रहा है। और ये देखिए कैसा लग रहा है, ये देखिए बहुत भीड़ है इधर। ये हमारा दादाजी है सामने खड़े जो आकाश के दादाजी सामने दिख रहे हैं ना। बड़े दिनों बाद मिले, बहुत याद आ रही है।